एसएमओ डॉक्टर बिंदु गुप्ता और प्रोग्राम अफसर डॉक्टर सरबजीत कौर के दिशा निर्देश के अनुसार डॉक्टर जीवन प्रकाश और हेल्थ इंस्पेक्टर अविनाश शर्मा की अध्यक्षता में एसएचसी भड़ोली में कोरोना वायरस से बचने के लिए जानकारी दी गई। इस मौके पर उन्होंने बताया कि किसी भी व्यक्ति को अगर तेज बुखार, खांसी या सांस लेने में कोई भी तकलीफ होती है तो तुरंत नजदीकी अस्पताल या डिस्पेंसरी में संपर्क करें। इस मीटिंग में आशा वर्करों को हिदायतें दी गई कि अगर उनके एरिया में कोई भी ऐसा व्यक्ति या ऐसे लक्षणों वाला कोई भी व्यक्ति या बाहर से आया व्यक्ति हो तो तुरंत उनको रिपोर्ट की जाए। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸਬਸਿਡਰੀ ਹੈਲਥ ਸੈਂਟਰ ਭੜੋਲੀ ਵਿੱਚ ਐਸਐਮਓ ਡਾਕਟਰ ਬਿੰਦੂ ਗੁਪਤਾ ਦੇ ਨਿਰਦੇਸ਼ਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਕੱਲ ਸਾਡੀ ਮੀਟਿੰਗ ਲਈ ਗਈ ਹੈ ਕਰੋਟੇ, ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਐਮਸੀ ਸਾਹਿਬ ਹੈ, ਆਂਗਨਵਾੜੀ ਵਰਕਰਸ ਹੈ, ਆਸ਼ਾ ਵਰਕਰਸ ਹੈ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ कोरोना वायरस के बारे जानकारी दी है कि उन्होंने आपां किद्दां बचाव करना है तां जो इस बीमारी नूं फैलन तो रोक सकीए। ते जो भी असी प्रिकॉशन लैने हैं लोगों नूं असी पूरी डिटेल च वधिया ढंग नाल दस्सिआ है ताकि वो अपना ते अपने आले दुआले दा बचाव कर सकन। ते उन्हां नूं दस्सिआ गया कि उन्हां अपने पिंड च कोई भी बाहरों आंदा है या कोई खांसी जुकाम वाला मरीज़ है जिन्हों साह लैण च मुश्किल आंदी है उहदे बारे सानूं इत्थे हैल्थ अथॉरिटीज़ नूं जानकारी दी। पठानकोट से अजय कुमार और लक्ष्य महाजन की रिपोर्ट।